और बेटा कैसी हो? मैं एकदम ठीक हूँ। आप? शायरी के बीच बाप को टोकना जरूरी है? शायरी शुरू हो गई। और बेटा कैसी हो? मोम के गुड़िया जैसी हो, झुके नहीं वो चट्टान हो, शाहरुख खान की पठान हो। मजा नहीं आया ना? नहीं भी अच्छी थी, शायरी नहीं, बात नहीं बनी। ऑन द टॉप लेके छोड़ दिया। नहीं, इसको मैं 5 आउट ऑफ थोड़ा शायरी नहीं, छींक थी वो।